नमस्कार दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं पेरेग्राइन फाल्कन की, जिसे आकाश का शिकार कहा जाता है। यह विश्व का सबसे तेज पक्षी है। यह पक्षी जब शिकार पर हमला करता है तो इसकी गति 300 किलोमीटर प्रति घंटा तक पहुंच सकती है। यह बाज मुख्य रूप से ऊंची चट्टानों, पहाड़ों पर अपना घोंसला बनाता है। यहाँ से वह अपने शिकार की तलाश में खुले आकाश में उड़ान भरता है। हालांकि यह पक्षी अत्यधिक तेज और ताकतवर है, लेकिन आजकल यह कई तरह के खतरों से जूझ रहा है। लेकिन अच्छी खबर यह है कि पेरेग्राइन फाल्कन के संरक्षण के लिए कई उपाय किए जा रहे हैं। ये और वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।